أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين واسم الجبار المبين ملاك المدركين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المعيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد المصطفى الأمجد محمود الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد راجع الفرجم وآل أهل بيت الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد راجع الفرجم سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله لا أعداء مجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وسل وبارك على صاحب دعوة النبوية وصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم القاسمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة الناقبية والحيبة الأسترية على قائم بلها اللهم صل على محمد وآل सत्साथ में के वन जमाना की सलामत दुआ करें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ले वलीका लहुच्चत इब्ने लहसान सलवातुका अलैहि वाला आबाए في هذه الساعة وفي كل ساعة بنيا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنهم أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد رجل الفضل أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ثقلت في السماوات والأرض لا تعطيكم إلا بغدا حاضرين مجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته میری عزیز ماہ بہنیں سورہ آراف کی آیت نمبر 187 نمبر کی آیت کو میں نے سلام کلام قرار دیا ہے ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ قیامت کا دن جو ہے آسمان اور زمین کے رہنے والے ملائکہ جنات اور انسان کے لیے سنگینی اور ہولناکی کے اعتبار سے بہت ہی زیادہ بھاری ہے اور یہ قیامت جو ہے وہ اچانک آنے والی ہے مسلسل ہماری گفتگو جو ہے قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والی نشانیوں کے اوپر چل رہی ہے جس میں ہم نے خروج دجال کے بارے میں دیکھا پھر اس کے بعد ظہور امام زمانہ اور جب ایک طرف امام کا ظہور ہوگا اور دوسری طرف خروج صوفیانی صوفیانی جب شام سے خروج کرے گا تو امام زمانہ جو ہے کس طرح سے صوفیانی کو واصل جہنم کریں گے صوفیانی کا پورا لشکر جو ہے وہ کس طرح سے اللہ کے عذاب کی لپیٹ میں آئے گا اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے علائم ظہور پر بھی نظر ڈالی کہ ظہور سے پہلے کیسے حالات رونما ہو گئے اور جہاں پر ہماری گفتگو پہنچی تھی آخری مجلس میں کہ پروردگار عالم جو ہے جب امام زمانہ کو حکم دے گا ظہور کا آدھی رات کا وقت ہوگا امام خانہ کعبہ کے قریب ہوں گے اور جیسے امام زمانہ جو ہے وہ ظہور کا اعلان کریں گے یہی وہ وقت ہوگا جب دابت الارض جو ہے وہ ظاہر ہوگا اب قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والی ایک حتمی نشانی جسے دابت الارض کہتے ہیں دابت الارض یعنی کیا سورہ نحل میں پروردگار عالم جو ہے دابت الارض کے بارے میں ارشاد فرما رہا ہے کہ وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ
जब अल्लाह का कॉल इनके ऊपर पूरा हो जाएगा। कौन सा कॉल, कौन सी खुदा की बात है जो लोगों पर पूरी होगी? तो इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है, अखरजना लहुम दाबतम मिनल अर्द तो कल्लमहुम अन्ननास का अन्ननासो आयातिना ला यूकिनून। यानी जब दाबतुल अर्ज जाहिर होगा, ये अल्लाह की वो निशानी है कि कयामत से पहले हतमी अलामत है। सूरह नहल में परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि ये वो अल्लाह की निशानी है जो कयामत से पहले जब जाहिर होगी, लोग जिसके बारे में जो है ला यूकिनून, जिनके बारे में लोग जो है वो जानते नहीं थे, इल्म नहीं रखते थे, जिनके बारे में लोगों को पता नहीं था। और जब ये दाबतुल अर्ज जाहिर होगा, दाबतुल अर्ज क्या करेगा? सफ़ा और मरवा की पहाड़ी के दरमियान से दाबतुल अर्ज जाहिर होगा। जब ये सफ़ा और मरवा की पहाड़ी से जाहिर होगा, इसके हाथों में दो निशानियाँ होगी, एक सुलेमान की अंगूठी होगी और दूसरा जो है हज़रत मूसा का आसा होगा। देखिए, इमाम ज़माना का एक लकब जो है वो खलफ़े साले है, यानी नेक लोगों के वारिस। इमाम ज़माना खलफ़े साले किस तरह से? इसलिए कि हर नबी के तबर्रुकात जो है वो आज इमाम ज़माना के पास है। हत्ता के सिर्फ हज़रत सुलेमान की अंगूठी और हज़रत मूसा का आसा ही अगर दाबतुल अर्ज़ के पास होगा, तो तमाम नबियों की और जितनी भी निशानियां हैं वो तमाम निशानियां हज़रत इब्राहिम का पैराहन, रसूल अल्लाह का अमामा, रसूल अल्लाह के नालें और जितने भी नबियों के तमाम तबर्रुकात हैं वो तमाम नबियों के विरसे, हत्ता के जनाब फ़ातिमा ज़हरा के पास जब वादे जब जनाब ज़हरा के पास जिब्राइल आते थे और क़यामत तक होने वाले वाक़ियात को सुनाते थे, और एक पूरी किताब बनी जिसका नाम मुसहफ़ फ़ातिमा है। ये मुसहफ़ फ़ातिमा आज इमाम ज़माना के पास है, और ये मुसहफ़ फ़ातिमा भी इमाम ज़माना जो है वो लेके आएंगे। हत्ता के वो कुरान जो मौलाए कायनात रसूल अल्लाह के हुक्म पे जमा किया था, वो भी आज अमीरुल मोमिनीन से इमाम ज़माना तक पहुँचा है। खलफ़े साले यानी तमाम नेक नबियों के नेक लोगों के वारिस थे, तमाम नबियों के तबर्रुकात, तमाम इमामों के तबर्रुकात आज इमाम ज़माना के पास मौजूद है, और इमाम ज़माना उन तबर्रुकात के साथ आएंगे। लेकिन दाबतुल अर्ज़ जो है वो सफ़ा और मरवा की पहाड़ी के दरमियान से ज़ाहिर होगा। कैसे ज़ाहिर होगा? इनके हाथ में दो चीज़ें होगी, एक तो असाए मूसा होगा और दूसरा जो है वो अंगुश्तरी हज़रत सुलेमान होगी। अब इससे क्या करेंगे? ये जो दाबतुल अर्ज़ होगा, अपनी असा को जैसे ही मोमिन के चेहरे पर रखेगा, इसका चेहरा जो है वो खूबसूरत और नूरानी हो जाएगा, और इस असा के ज़रिए से उनकी पेशानी पर लिख दिया जाएगा कि हाजा मोमिनुन, ये मोमिन है। यानी मोमिन और काफिर की पहचानने के लिए उनकी पेशानी पर लिख दिया जाएगा। ये दाबतुल अर्ज़ ये काम अंजाम देगा। कैसे अंजाम दिया जाएगा? असाए मूसा को हर इंसान के सर पे रखा जाएगा। अगर ये मोमिन होगा, उसका चेहरा सफ़ेद हो जाएगा, नूरानी हो जाएगा, और पेशानी पर मोमिनुन लिख दिया जाएगा। और जैसे ही काफिरों के सामने उस अंगूठी को रखा जाएगा, अंगूठी की वजह से काफिरों के चेहरे जो है वो काले पड़ जाएंगे, इसकी पेशानी पर हाजा काफिरों लिख दिया जाएगा। हत्ता के पहचानने का तरीका, लोग एक दूसरे को कहेंगे ये काला चेहरे वाला है, ये सफ़ेद चेहरे वाला है। यानी सफ़ेद चेहरे वाले मोमिन होंगे, काले चेहरे वाले जो है वो काफिर होंगे। ये वो वक्त होगा जब तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा, फिर इसके बाद तौबा की मोहलत किसी को नहीं दी जाएगी, जब मोमिनों को काफिरों से जुदा कर दिया जाएगा। और ये दाबतुल अर्ज़ है कौन, जिसका खुदा ने कुरान में सूरह नहल में भी जिक्र किया है? अम्मारे यासिर ये रिवायत बयान करते हैं कि इस आयत का सवाल अम्मारे यासिर ने मौलाए कायनात से पूछा, मौला बताइए दाबतुल अर्ज़ कौन है जिसके बारे में खुदा ने कुरान में कहा है? कि खुदा ने कुरान में कहा है कि ये ज़मीन से ज़ाहिर होगा, ये कयामत से पहले ज़ाहिर होने वाली हतमी अलामत है। जब इस बात का जिक्र किया तो उस मौके पर अमीरुल मोमिनीन ने कहा, अम्मारे यासिर, वो दाबतुल अर्ज़ जो है वो मैं हूँ। यानी अमीरुल मोमिनीन की रजत का दौर आएगा। तो मेरी अजीज़ माया बहने, मैंने कल वादा किया था आपको कि इमाम हुसैन का खुतबा मैं आपको सुनाऊंगी। रजत में एक के बाद एक इमाम कैसे रजत करेंगे,
कैसे वापस पलटेंगे। हम यहाँ तक पहुँचे कि दावतुल अर्ज जाहिर होगा और आखिरी पांचवी निशानी कयामत से पहले जाहिर होने वाली रज अते अइमे मासूमीन अलैहिस्सलाम, यानी एक के बाद एक इमामों की रजत का दौर। इस रिवायत से पता चला कि सबसे पहली रजत जो है वो मौलाए कायनात की होगी। मौला कहते मैं बार बार रजत करने वाला हूँ। दावतुल अर्ज यानी अमीरुल मोमिनीन, मौला के जरिए से मोमिनों को और काफिरों को जुदा कर दिया जाएगा। हत्ता कि अल्लाह के रसूल भी कहते हैं कि ए अली, अगर तुम न होते तो मोमिनों की पहचान कभी न हो सकती, इसलिए कि तुम काफिरों को मोमिनों से जुदा करने वाले हो और मोमिनों को काफिर से जुदा करने वाले हो। मेरी अजीज उमाय बहने, यही जो मौला की मोहब्बत हमारे और आपके दिल में है, कल इंशाल्लाह मैं बताऊंगी कि उस रजते अइमे मासूमीन अलैहिस्सलाम के दौर में एक के बाद एक किस तरह से जो है वो अइमे मासूमीन की रजत होगी। और कल चूँकि इंशाल्लाह आखिरी मजलिस है तो पूरे मौजू को कल की मजलिस में मैं समेटने की कोशिश करूंगी। आइए मजलिस का दूसरा हिस्सा, यौम युनफखु फिस्सूर फतअतूना अफवाजा, जब सूर फूका जाएगा। सूरह नबा की आयत नंबर 18 में इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है कि जब सूर फूका जाएगा ये लोग गिरो दर गिरो कब्रों से निकलेगी, गिरो दर गिरो कब्रों से निकलेगी। और हर गिरो की क्या कैफियत होगी, छठे इमाम से जो रिवायत हम और आप जिस पर गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन उससे पहले शेख अब्बास कुम्मी मनाज़िलुल आखिरा सफ़ा नंबर 100 नंबर के सफ़े पर जो आठवां अमल बयान करते हैं कि कयामत की सख्ती से बचाने वाले आमाल, 10 अमल बताए हैं सफ़ा नंबर 98 पे, और आज हम सफ़ा नंबर 100 पे 100 नंबर के सफ़े पर जो रिवायत बयान की है शेख अब्बास कुम्मी ने कि कयामत की हौलनाकी से बचने के लिए कौन सा अमल जो है वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा देने वाला, तो जिसमें छठे इमाम की एक रिवायत बयान की गई है, शेख अब्बास कुम्मी लिखते हैं कि आठवां अमल ये है कि छठे इमाम ये इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई परेशान हाल मोमिन को अपनी कुव्वत के ज़रिए से, कोई बेचारा मोमिन परेशान हाल है, हम क्या कर सकते, अपनी कुव्वत से और ताकत से अगर उसकी मदद करें, उसके गम को दूर करने की कोशिश करें, तो अगर उसके गम को दूर करने की हम कोशिश करते, देखिए ये नहीं कि हमने 100% हाजत पूरी कर दी, कभी हम जबान चला के किसी की मदद कर सकते हैं, कभी हम किसी को बता के उस मोमिन की मदद कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं हम खुद अगर मदद कर सकते हैं तो हम खुद मदद करें, लेकिन अगर नहीं कर सकते सिर्फ कोशिश करें। देखिए कोशिश का अजर क्या है, तो छठे इमाम ये कहते हैं कि परवरदिगार आलम जो है उससे 72 किस्म की नेमतें अता करेगा, 72 किस्म की नेमतें, जिसमें से एक नेमत जो है वो खुदा उसके अम्रे, खुदा परवरदिगार आलम जो है वो उसके अम्रे माश को यानी रिस्क के तलब करने के उसूल को इसके लिए आसान बना देगा, एक हाजत, और 71 हाजतें जो है वो मैदान मैशर के लिए खुदा जखीरा कर देगा, यानी 72 हाजतें उसकी पूरी होगी लेकिन एक हाजत खुदा उसके रिस्क के तलब करने के ज़रिए को, हुसूल रिस्क को इसके लिए आसान बना देगा, और 71 जो है वो मैशर के मैदान के लिए ज़खीरा कर दी जाएगी। और इसी के साथ साथ इमाम बाकिर ये कहते हैं कि जब कोई शख्स जो है एक मोमिन की हाजत पूरी करने के लिए अपने घर से चलता है, एक मोमिन की हाजत पूरी करने के लिए सिर्फ अभी घर से निकला है, अभी हाजत पूरी नहीं किया, मैं कोशिश करना चाहती हूँ एक मोमिन की मैं मदद कर सकूँ, चलो मैं क्या कर सकती हूँ, अपने घर से निकलूँ हाजत पूरी करने के लिए, उस मोमिन की मुलाकात के लिए या उसकी हाजत पूरी करने के लिए, तो पांचवें इमाम ये कहते हैं कि खुदावंदे आलम जो है वो 5070 फरिश्ते, 5070 फरिश्तों को मुअय्यन करता है। ये फरिश्ते क्या करते हैं, उसके ऊपर साया करते हैं, एक इंसान के ऊपर जो मोमिन की हाजत पूरी करने की कोशिश करता है। पांचवें इमाम कहते हैं सिर्फ यही नहीं, फरिश्ते जो है वो इसके नामे अमल को नेकियों से भर देते हैं, अभी वो चला है हाजत पूरी नहीं की है, पांचवें इमाम कहते हैं फरिश्ते जो है उसके नामे अमल को नेकियों से भर देते, पूरे नामे अमल में नेकियां दर्ज की जाती है। हत्ता के छठे इमाम ये कहते हैं एक मोमिन की हाजत पूरी करना एक हज से बेहतर है, इमाम कहते हैं हज से बेहतर है। शेख अब्बास कुम्मी सफ़ा नंबर 100 पे लिखते हैं इमाम ने ये हज के लफ्ज़ को 10 मरतबा दोहराया, यानी इमाम कहते हैं 10 हज से बेहतर है एक मोमिन की हाजत पूरी करने के लिए अपने घर से निकलना, यानी मोमिन की अगर हम हाजत पूरी कर सकते हैं
और अगर उसके लिए हम कोशिश करें तो खुदावंद आलम जो है वो मैशर के मैदान की शक्ति को हमारे लिए आसान कर देगा। और आइए मेरी अजीज माँ बहनें, अल्लाह के रसूल ये कहते हैं कि कयामत का दिन जब आएगा, देखे नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। मुनाजात अमीरुल मोमिनीन में हमने देखा कि मौला ये कहते हैं कि यौम यफ़िरुल मरउ मिन अखी व उम्मही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इमरिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनु युग्नी। ये वो दिन होगा जब एक भाई दूसरे भाई को काम नहीं आएगा, न माँ बाप काम आएगी, न औलाद काम आएगी, न बीवी काम आएगी, न बच्चे काम आएंगे। उस दिन अल्लाह के रसूल कहते हैं कि हर इंसान नफ्सा नफ्सी के आलम में होगा, किसी के सर पे कोई साया नहीं होगा, लेकिन तीन लोगों के सर पे अर्श की रहमत का साया होगा, अल्लाह की रहमत का साया। ये कौन कौन से तीन लोग हैं? किताब हदीयतु शिया और सफ़ा नंबर 113 पे अल्लाह के रसूल कहते हैं कि सबसे पहला वो इंसान जिस पर रहमत का साया होगा मैशर के मैदान में, जो मेरी मुर्दा सुन्नत को जिंदा करे। यानी रसूल अल्लाह की वो सुन्नतें जो मर चुकी है, लोग उसको भूल चुके हैं, उसकी सुन्नतों को ज़िंदा करने वाला। अब देखिए वक्त में ज़्यादा गुंजाइश नहीं है वरना इसकी तशरीह में भी हम जाते हैं। आइए दूसरी चीज़, अल्लाह के रसूल ये कहते हैं कि अगर कोई कसरत के साथ मुझ पर दुरूद पढ़े, कसरत के साथ दुरूद पढ़ना, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे बयान किए गए हैं, इतने ज़्यादा फ़ायदे, इतनी ज़्यादा फजीलतें बयान की गई है कि इसके ज़रिए से हाजतें पूरी होती है, मुर्दों पर कब्र से अजाब को हटा लिया जाता है, हत्ता के इसके ज़रिए से कर्ज़ की अदायगी, एक पूरी किताब लिखी गई है सवाबे सलवात के ऊपर, और इतनी बड़ी किताब है कि इतने ज़्यादा बेशुमार फ़ायदे दुरूद के बयान किए गए हैं, जिसमें से एक फ़ायदा अल्लाह के रसूल ये कहते हैं कि महशर के दिन कोई साया नहीं होगा। अगर कोई चाहता है रहमत का साया मिले तो कसरत के साथ दुरूद पढ़े। और तीसरी चीज़ अल्लाह के रसूल कहते हैं, अगर कोई ज़रूरतमंद की मदद करे, दुनिया में कोई ज़रूरतमंद मोमिन है उसकी मदद के लिए अगर कोई मोमिन कोशिश करे तो महशर के दिन कोई साया नहीं होगा, अल्लाह की रहमत का साया ऐसे लोगों के ऊपर होगा। और आइए मेरी अजीज माए बहने, सूरह नबा की आयत नंबर 18 की रोशनी में जो हमारी मुसलसल गुफ्तगू चल रही है, छठे इमाम से पूछा, मौला मैदान महशर में लोग कब्रों से कैसे उठाए जाएंगे? इमाम कहते नौ कैटेगरीज के लोग होंगे, नौ किस्म के लोग होंगे, और ये कब्रों से जब उठेंगे इन्हें अलग अलग किस्म का अजाब दिया जाएगा। सबसे पहले जिनके सरों पर पहाड़ के वजन के बराबर पत्थर मारे जाएंगे, ये कौन से लोग हैं? ये नमाज सुबह को कजा करने वाले। दूसरा गिरोह, दूसरी कैटेगरी, जिन्हें मैदान महशर में लिटा दिया जाएगा, इनके दाएं और बाएं कान में पहलू बदल बदल के पिघलाया हुआ लोहा और सीसा डाला जाएगा। ये कौन से लोग हैं? छठे इमाम ने कहा ये वो लोग हैं जो दुनिया में गाना सुनने के आदि थे। और तीसरी कैटेगरी, तीसरा उन लोगों का गिरोह जिसके लिए छठे इमाम ने कहा जब ये मैदान महशर में लाए जाएंगे तो इनके जिस्म की साइज के बराबर, बॉडी की साइज के बराबर इन्हें आग की दीवारों में कैद कर दिया जाएगा। आगे पीछे ऊपर नीचे दाएँ बाएँ हर तरफ आग की दीवारें, और ये लोग दुनिया में बेहिजाबी करने वाले होंगे। और फिर इसके बाद चौथी कैटेगरी, चौथी किस्म के वो लोग हैं जिन्हें मैदान महशर में इस हाल में लाया जाएगा कि ये चींटियों की शक्ल में होंगे। खुदा की इतनी छोटी मखलूक कि जब ये मैदान महशर में लाए जाएंगे तो लोग इन्हें अपने पैरों के तले रौंद देंगे और ये पैरों के तले कुचल दिए जाएंगे। ये कौन से लोग हैं? छठे इमाम ने कहा ये वो लोग हैं जो दुनिया में घमंड करने वाले, तकब्बुर करने वाले, फख्र करने वाले। ये वो घमंडी और प्राउडी लोग थे जिन्हें दुनिया में बड़ा घमंड था अपने माल पर, औलाद पे, अपनी दौलत पे। मेरी अजीज माए बहने, माल, औलाद, जान, ये तमाम चीज़ें, जवानी पर तकब्बुर करना, देखिए तमाम चीज़ें फना हो जाने वाली है। जो चीज़ें बाकी रहने वाली है कौन सी? इबादत, आमाल। बाकी रहने वाली चीज़ों पर भी घमंड खुदा को पसंद नहीं है, तो कहाँ हमारा घमंड जो है वो फना हो जाने वाली चीज़ों पर। ज़माना है पांचवे इमाम का। सिर्फ एक रिवायत को बयान करके मैं आगे बढ़ जाऊँगी। पांचवे इमाम का ज़माना है, और पांचवे इमाम कहते हैं कि मस्जिद नबवी में दो लोग दाखिल हुए, एक जो है वो बड़ा मोमिन था, दूसरा जो था वो गुनहगार था। जब ये वापस पलटे तो जो मोमिन था वो गुनहगार होके वापस पलटा, और जो गुनहगार था वो गुनाहों से पाक होकर वापस पलटा। मस्जिद एक ऐसी जगह है जहाँ पे इंसान अगर गुनाहों से पाक हो जाए तो बात समझ में आती है, लेकिन ये मोमिन कैसे गुनहगार होकर पलटा?
पांचवें इमाम के थे, वजह ये है कि दोनों जब नमाज के लिए खड़े हुए एक दूसरे के पहलू में खड़े हो गए। जब गुनहगार ने मोमिन को देखा उसने कहा, परवरदिगारा ये कितना तेरा नेक और अच्छा बंदा है। और जैसे इसके दिल में पशेमानी आई, इसने तौबा की, माफ़ी मांगी, शर्मिंदगी का इजहार किया, खुदावंद आलम ने इसकी तौबा को कबूल कर लिया और इसके तमाम गुनाहों को माफ़ कर दिया। ये गुनहगार तो पाक और साफ होके मस्जिद से वापस पलटा, लेकिन जो मोमिन था, जैसे उसने गुनहगार को देखा उसने हकारत की नज़र से देखा, उसने कहा ये कितना गुनहगार है और मैं कितना नेक हूँ। मेरी अजीज माय बहने, कभी भी अपनी नमाज शब पे घमंड न करना, कभी भी ये न सोचना मेरी कभी ज़्यारत कजा नहीं होती है, मैं कितनी बार मौला का रोज़ा चूम के आई हूँ, जरी को चूम के आई हूँ। हर इबादत पर एक क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, मुझे नहीं पता मेरे रब ने कबूल किया या नहीं किया है। सामने वाला मुझसे कम नेकी करता है लेकिन मुझे क्या पता, खुदा इसको ज़्यादा पसंद करता है। और इसीलिए ग्यारहवें इमाम ये कहते हैं कि खुदा ने अपने ख़ास बंदों को मोमिन में छुपा के रखा है। तुम्हें नहीं पता किसी की लिबास की हकारत को देख के उसे जलील न समझना, किसी को गरीब जान के उसे हकीर न समझना, किसी को घर अगर किसी के पास नहीं है तो इस घर के न होने की वजह से उसे पस्त नज़र से न देखना। तुम्हें क्या पता वो अल्लाह से ज़्यादा करीब हो। और अजीज़ों देखिए, वक्त नहीं है मेरे पास, इंशाल्लाह किसी और मौके पर मैं बताऊंगी कि ऐसे लोग इमाम ज़माना से कितने करीब होते हैं, ऐसे लोग सिलेक्टेड होते हैं जिनका दिल बहुत साफ होता है। और ये इमाम से इतने करीब होते हैं कि बाकायदा गैबत इमाम ज़माना में ऐसे लोग जो है वो मुलाकात बा इमाम ज़माना में, एक ऐसी पूरी रिवायत है, कभी मैं बताऊंगी आपको उस पूरी रिवायत को। एक बड़ा तुलानी वाक़िया है कि गैबत इमाम में अगर कोई ज़रूरतमंद होता है इमाम ज़माना खुद नहीं आते हैं, ऐसे लोगों को अपना नायब बनाते हैं। ये जो गरीब होते हैं ना, लोगों के दरमियान जाते हैं, किसी की हाजत पूरी करते हैं, किसी के पैसे अता करते हैं, किसी की घर की परेशानी दूर करते हैं, लेकिन किसी को पता नहीं चलता। जब ये मर जाते हैं, जब इस दुनिया से चले जाते हैं, तब पता चलता है कि ये तो इमाम ज़माना से कितने करीब थे। हमारा माल हमें इमाम से करीब न कर सका, इसकी गुर्बत से इमाम से करीब कर दिया। मेरे इतने बड़े मकान ने मुझे इमाम से इतना करीब नहीं किया, लेकिन ये बेचारा किराए के घर में रहता था लेकिन इमाम से करीब हो गया। मेरी अजीज़ माय बहने, असल दुनिया का मकसद ये नहीं है कि दुनिया में सब कुछ मिल जाए, इंसान खुदा से करीब हो जाए, खुदा की रजामंदी को हासिल कर ले। आइए वापस पलटिए मेरी अजीज़ माय बहने, बात कहाँ से चली थी, पांचवे इमाम की उस रिवायत को। पांचवे इमाम कहते जैसे ही अपने दिल में उसने तकब्बुर किया अपनी इबादत के ऊपर, एक मोमिन को हकीर जाना, खुदा ने उसकी तमाम नेकियों को ज़ाया कर दिया, तमाम नेक अमल रायगा चले गए, बेकार चले गए। मस्जिद से निकला तो गुनहगार होके वापस पलटा, यानी खुदा को इबादत पर तकब्बुर पसंद नहीं है। वो इबादत जो कब्र में काम आएगी, वो आमाल जो कब्र में काम आएगी। हम किस चीज़ पे घमंड करते हैं, फना हो जाने वाली चीज़ों पर। जवानी पर घमंड करते हैं, खूबसूरती पर घमंड करते हैं, मालो दौलत पे फख्र करते हैं, औलाद पे फख्र करते हैं, हमारी जायदाद पे फख्र करते हैं, बहुत अच्छा घर मिला है तो उस पर हमें कभी घमंड आ जाता है। मेरी अजीज़ माय बहने, आइए गुफ्तगू कहाँ से चली थी, मैदान महशर में ऐसे मुतकब्बिर लोगों को चीटियों की शक्ल में महशूर किया जाएगा। ये कब्रों से निकलेंगे, 50,000 साल तक इन्हें लोगों के पैरों के तले रौंद दिया जाएगा। और छठी कैटेगरी, छठी किस्म के वो लोग हैं, पांचवी किस्म के लोग कि जिनके बारे में छठे इमाम ये कहते हैं, जब ये मैदान महशर में आएंगे इन्हें आग की सुर्ख जंजीरों में जकड़ दिया जाएगा। ऐसी सुर्ख जंजीरें होगी जिनसे पूरे बॉडी को, इन्हें पूरे जिस्म को जकड़ दिया जाएगा। ये कौन से लोग होंगे, छठे इमाम कहते ये दुनिया में नशा करने वाले लोग हैं। अब देखे ज़्यादा डिटेल में जाने का वक्त नहीं है, वरना ज़रूर इसकी डिटेल में जाते कि नशा करने वाले को कितना बड़ा नुकसान होता है। और नशा क्या सिर्फ शराब का ही होता है या कोई और चीज़ों का भी इंसान को नशा होता है। खैर मेरी अजीज़ माय बहने, वक्त में गुंजाइश नहीं है कि इसकी डिटेल में जाए। आइए छठी कैटेगरी उन लोगों की है जिनके लिए छठे इमाम ये कहते हैं, जब ये कब्रों से निकलेंगे इन्हें आग की कैंची से, आग की सीजर से इनके जिस्म के दोनों तरफ के हिस्सों को काटा जाएगा।
आग की कैंची से बॉडी के दोनों तरफ के हिस्सों को काट काट के ये गोश्त अपने खुद का उसको खिलाया जाएगा। ये कौन से लोग होंगे? छठे इमाम कहते हैं कि जिन्हें अपना गोश्त खिलाया जाएगा ना। देखिए, दुनिया में इंसान इंसान का गोश्त नहीं खाता है ना, हलाल जानवर का गोश्त खाता है, हराम जानवर का गोश्त नहीं खाते हम और आप। लेकिन मैदान मैशर में खुद का गोश्त काट के उसे खिलाया जाएगा। ये छठे इमाम कहते दो किस्म के गुनाह दुनिया में करते थे, एक तो गीबतें करते थे, मोमिनों की एबजोई करते थे, और दूसरा गुनाह छठे इमाम ये कहते सिर्फ गीबत नहीं करते थे, मोमिनों को बेआबरू करते थे, मोमिनों के ऐबों को उछालते थे। जो ऐब छुपे हुए होते थे ना, खुदा सत्तारुल उयूब है, ऐबों पर पर्दा डालने वाला है, छुपे हुए ऐबों को हम जाहिर कर देते हैं। और छठे इमाम कहते हैं ऐसे लोगों को मैदान मैशर में अपने जिस्म का गोश्त काट के खिलाया जाएगा। मेरी अजीज माए बहने, चूँकि वक्त में ज़्यादा गुंजाइश नहीं है, सिर्फ एक हदीस उसूल काफ़ी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 360 नंबर का सफ़ा। देखिए, एक ही रिवायत में बयान करके आगे बढ़ जाऊँगी। गीबतें करना, ऐबों को उछालना, आम तौर पे इंसान जिस्म की एक अजीम नेमत से ये गुनाह करता है। जबान खुदा की कितनी बड़ी नेमत है मेरी अजीज माए बहने, जबान खुदा की वो अजीम नेमत है कि जहन्नम में जाने वाले ज़्यादातर लोग जबान की वजह से जाएंगे। रसूल अल्लाह जब देख के आए थे ना शबे मेराज, क्या कहा था अल्लाह के रसूल ने, ज्यादातर लोग जहन्नम की आग में अपनी जबान की वजह से जाएंगे। मौलाए कायनात कहते जिस्म के दो आज़ा बहुत ही ज्यादा नाशुक्रे हैं। दो आज़ा के लिए इमाम ने शिकायत की है। मौला कहते एक आज़ा, एक तुम्हारा उज्व जो है वो तुम्हारी आँखें है, जो देखना चाहे वो भी देखती है, जो नहीं देखना चाहे वो भी देखती है तुम्हारी जबान, जो बोलना चाहिए वो भी बोलती है, जो नहीं बोलना चाहिए वो भी बोलती है। इमाम कहते सबसे ज़्यादा नाशुक्र ये दो आज़ा है, हत्ता कि इस आज़ा के ज़रिए से अगर इंसान देखे गीबत न करे, अगर लोगों के ऐब न उछाले। लेकिन औरतों की एक आदत होती है टॉन्टिंग करना, लानतान सुनाना, इससे हम औरत की होशियारी समझते हैं, बात ही बात में किसी को सुना देते हैं और सामने वाला बेचारा अंदर अंदर से जल जल के मर जाता है। देखिए, जबान की इतनी बड़ी बुराई है जिसके लिए कई रिवायतें मिलती हैं, लेकिन सिर्फ एक रिवायत, शायद यही रिवायत काफ़ी हो जाए कि हम किसी मोमिन को लानतान न करें, किसी को टॉन्टिंग न करें। देखिए, अच्छा है कि हम किसी की बात सुन के खुद ही खुद अंदर ही अंदर कहें कि मैं जवाब न दे पाई, कोई बात नहीं, जवाब मुझे नहीं देना है, जवाब खुदा देगा। मेरी अजीज माँ बहने, लानतान करना कितना बड़ा गुनाह है, जिसके लिए हदीस है इमाम बाकिर की उसूल काफ़ी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 360 पे पांचवे इमाम ये बयान करते हैं कि अगर कोई एक मोमिन दूसरे मोमिन को टॉन्टिंग करे, लानतान करे, उसे ऐसे ताने सुनाए जो सुन के सामने वाले को बुरा लगे, बात ही बात में सुना दे, पांचवे इमाम कहते हैं कि वो बदतरीन मौत मरेगा। बदतरीन मौत मरेगा यानी क्या? अल्लामा मजलिसी ने, देखिए ये उसूल काफ़ी में जहाँ पे रिवायत है, अल्लामा मजलिसी ने इसकी तशरी लिखी, इसकी शर लिखी है, बुरी मौत मरना यानी क्या? मजलिसी के अल्लामा मजलिसी आला मकामों कहते हैं बुरी मौत मरना यानी दो टाइप की बुरी मौत होती है। एक बुरी मौत होती है दुनियावी बुरी मौत, एक बुरी मौत होती है उखरवी बुरी मौत। या इस हदीस से दुनियावी बुरी मौत इंसान मरेगा या उखरवी बुरी मौत मरेगा। दुनियावी बुरी मौत यानी क्या? या ये आग जल के मर जाएगा, या ये एक्सीडेंट में मरेगा, या बिजली गिरने से, या पानी में धस जाने से, या जलजला आने से, दुनियावी बुरी मौत से। कौन चाहता है ऐसी मौत मर जाए मेरी अजीज माए बहने? और उखरवी बुरी मौत यानी हो सकता है कुफ्र की हालत में मौत आए, या हो सकता है दुनिया से जाए तो उसे कलमे शहादतें नसीब न हो, यानी बेईमान होके इस दुनिया से जाए। मजलिसी कहते इस बुरी मौत से इमाम का मुराद, इमाम के कहने की मुराद ये है, या दुनिया भी बुरी मौत मरेगा या उखरवी बुरी मौत। अब आप सोचिए, दुनिया भी बुरी मौत तो फिर भी ईमान की सलामती के साथ जाए ना तो अच्छी है, चाहे कुछ दिन बगैर कफन के जनाजा पड़ा रहेगा। अगर इंसान पानी में बह के मर गया, दो तीन दिन के बाद मैयत हाथ में आई, फिर घुसलो कफन दिया जाएगा। लेकिन अगर उखरवी बुरी मौत हुई तो अजीजों सोचिए हमारे और आपका अंजाम क्या होगा। यही जबान है ना, तमाम अमाल को बर्बाद कर देती है। इस जबान को अगर इंसान चाहे तो अच्छा भी इस्तेमाल कर सकता है, बुरा भी इस्तेमाल कर सकता है। जबान से इंसान अच्छा भी बन सकता है,
बुरा भी बन सकता है। और बुरे कौन लोग थे? अगर जबान को बुरी चलाने का दिल चाहे तो यजीद का दरबार याद कर लेना। यजीद कैसा था? कितना बदजबान था। जबान को चलाता था तो दिलों को काट के रख देता था। किताब मक्तलुल हुसैन से इस रिवायत को मैं बयान कर रही हूँ कि कैदियों को जब शाम में दाखिल किया गया है ना, यजीद तख्त पे बैठा था, कटा हुआ सरे हुसैन तश्त में पड़ा था। कैदियों को जब गिरफ्तार करके लाया गया ना, मेरा चौथा इमाम यही कहता है ना कि इतनी तंग रस्सी थी कि बीबियां ठीक से चल नहीं पाती थी। अगर कोई एक रुक जाता था तो पूरे काफले को रुकना पड़ता था। इतनी तंग रस्सी थी कि तमाम बीबियों के हाथ बंधे थे और वो बसे गर्दन बांधे गए थे। लेकिन मेरी 4 साल बहन सकीना का गला बांधा गया था यजीद का दरबार। और यजीद मेरे चौथे इमाम से कहता है कि इसका नाम क्या है? कहा शिम्र ने, इसका नाम अली इब्न हुसैन है। मेरे चौथे इमाम की तरफ देख के कहता है यजीद, सज्जार, ए अली इब्न हुसैन, खुदा ने तुम्हें कैसा जलील किया, देख रहे हो तुम? कटे हुए सर नेजे पर है, तुम्हारे बाबा का सर तश्त में रखा है, तुम्हें किस तरह से असीर करके लाया गया है। और चौथे इमाम का अकीदा देखिए, चौथे इमाम कहते हैं खुदा बंदे आलम ने सब कुछ अपनी किताब में लिख दिया है, ये हालत इम्तिहान है यजीद, ज्यादा देर तक तू इस हुकूमत का मजा नहीं ले पाएगा। इमाम ने ऐसे जवाब दिए और यजीद इमाम को ताना और तंज कर रहा है। जब ये जवाब यजीद ने सुना चौथे इमाम से, मेरी रोने वाली माए बहने, यजीद मलून कहता है जब चौथे इमाम ने ऐसे जवाब दिए, दरबारी जो है वो जवाब सुन के हैरत में पड़ गए। इमाम अपने फजाइल बयान करते, तू नहीं जानता यजीद, हम वो अहले बैत हैं जिसका खुदा ने कुरान में जिक्र किया है। यजीद सोचता है अब सज्जाद का बोलना बंद करा दूं। ये एक खतीब से कहता है मिंबर पे चला जा और अहलुल बैत के मजम्मत कर और बनू उमैया के फजाइल बयान कर। जैसे ही खतीब मिंबर पे जाता है, फजाइल बयान करता है बनी उमैया के और अहलुल बैत की मजम्मत करता है, इमाम ने कहा ए जाकिर, ए मिंबर पे बैठने वाले, तूने अल्लाह की मर्जी को मखलूक की मर्जी को खरीद लिया, अल्लाह को नाराज़ कर दिया, कितना बुरा काम तूने किया है। ए यजीद, क्या मुझे बोलने की इजाज़त है? जैसे मेरे चौथे इमाम ने कहा ना, यजीद को पता है इनको बोलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। यजीद कहता है नहीं सज्जाद, तुम्हें मिंबर पे जाने की इजाज़त नहीं है। इमाम कहते क्या इजाज़त है, मैं इस लकड़ी के ढांचे पर चला जाऊँ? यानी इमाम कहते जिस मिंबर से हक बयान न किया जाए वो मिंबर नहीं है, वो लकड़ी का ढांचा है। इमाम कहते मुझे इजाज़त है, यजीद मना करता है। तो उस मौके पर जो हाजरीन थे ना, कहते यजीद ये कैदी तेरा क्या बिगाड़ सकता है, हथकड़ी बेड़ी और टोक में गिरफ्तार है। रोने वाली माए बहन, मजमे ने बहुत इसरार किया, मेरा मौला मिंबर पे तशरीफ ले गया। फिर मौला ने क्या कहा, जानते हो मैं किसका बेटा हूँ? मैं फर्जंद मक्का और मीना हूँ, मैं खाने काबा का बेटा हूँ, मैं सफा और मरवा का बेटा हूँ, मैं जमजमो सफा का बेटा हूँ, मैं उसका बेटा हूँ जिसके बाप बाप को करबला में 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद कर दिया गया, मैं उसका बेटा हूँ जिसके कटे हुए सर को नेजे पर बदन किया गया, मैं उसका बेटा हूँ कि जिस दियाल को असीर करके दरबार में लाया गया। मजमे में से एक रोने की आवाज बुलंद हुई, जैसे यजीद ने देखा अगर सज्जाद ज्यादा खुतबा दे गए ना, ये मजमा मुझसे मेरे खिलाफ आवाज बुलंद करेगा, बगावत कर देगा। इसने कहा मुअज्जिन अजान दे, सज्जाद के कलाम को काट दे। कलाम सज्जाद को अजान से काटा गया। मैं कहूँ मौला सज्जाद आपके कलाम को अजान से काटा गया, लेकिन करबला में आपके बाबा के कलाम को भुरबला के तीर से काटा गया। मौला ने यही कहा था ना कि इसकी माँ का दूध खुश्क हो गया है, करबला के बाबुल हवाए जनाबे अली असगर है। रोने वाली माए बहने, वजह ये है कि हर शहीद मैदान में जब गया है ना, हाथ में हथियार लेके गया है। अली असगर खाली हाथ गए हैं, पानी पीने के लिए गए हैं, लेकिन हाय भुरबला
तेरी गोद में क्या कोई बच्चा नहीं है, तेरी तरकश में क्या कोई छोटा तीर नहीं था, तीन भाल का तीर ऐसे पैवस्त किया, अलीअसगर का गला छिलके रह गया। और रोने वाली माए बहने, मेरा आगा हुसैन कभी आगे बढ़ता है कभी पीछे हटता है, एक ही जुमला इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रेजन में बजाए ही व तस्लीमन ले अमरे। आ माबूद, इसकी माँ को मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। अब और जब दरे खैमा पर पहुंचे हैं मेरे मौला हुसैन ने, जैसे ही दरे खैमा पर पहुंचे कहा, रबाब असगर को ले आया हूँ। अली असगर के आने की जब खबर मिली, सकीना आगे बढ़ी खेमे के दरवाजे पे आके कहती है, बाबा अगर भैया को पानी पिला लाए तो मैं भी बहुत प्यासी हूँ। रोने वाली माए बहने, बच्ची कितनी प्यासी थी, शाम गरीबा की प्यासी और शाम के जिंदान में भी प्यासी। इस बच्ची की प्यास को कभी नहीं बुझाया गया, हत्ता के बच्ची ने वसीयत की कि भैया सज्जाद गीली और ठंडी जगह देख के मुझे दफनाना, पानी न मिलने की वजह से हड्डियां खुश्क हो चुकी है। रोने वाली माए बहने, देखिए जितनी बीवियां 28 रजब को चली है ना, एक बीवी बड़ी मसलूमा है जिसका नाम उम्मे रबाब है, भरा हुआ घर लेके चली है। हुसैन जैसे शौहर का साया सलामत है, गोद में अली असगर जैसा बेटा है, एक बेटी सकीना को साथ लेके चली है। जैसे ही करबला 11 मुहर्रम काफिला चला है ना, रोने वाली माए बहने, हर बीवी वारिसों के लाशे पर रो रही है, लेकिन हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है, एक बीवी मकबल में 6 महीने के बच्चे के लाशे को अपने हाथों पे उठाया, एक तरफ अली अकबर का लाशा था, दूसरी तरफ कासिम के लाश के टुकड़े थे, एक हाथ लाश के टुकड़ों पर रखा, एक हाथ अकबर के सीने पर रख के कहा, बेटा कासिम ओ अकबर, तुम बड़े भाई हो, छोटे भाई का ख्याल रखना, मेरा असगर कभी माँ से बिछड़ के नहीं सोया है। रोने वाली माए बहने, एक अमानत अपनी करबला को सौंप के चली है, करबला झूला झुलाना, लोरिया सुनाना, असगर कभी माँ से बिछड़ के नहीं सोया है। लेकिन रोने वाली माए बहने, रबाब ऐसी उजड़ी माओ का मजमा है। बस एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, खुदा न करे दुनिया में कोई औरत बेवा हो जाए। जब कोई औरत बेवा होती है ना, बची हुई जिंदगी अपनी औलाद के सहारे पूरा कर लेती है। करबला में रबाब का सुहाग उजड़ गया, असगर ने गोद खाली कर दी, रबाब ने सोचा होगा सकीना के सहारे बची हुई जिंदगी को पूरा कर लूंगी, लेकिन हाय वो शाम का जिंदान। रोने वाली माए बहने, शाम के जिंदान में एक रात ऐसी आई कि सकीना फूफी का दामन पकड़ के कहती है, फूफी अम्मा अभी अभी मेरा बाबा आया था, मुझे गोद में बिठाया था, मुझे सीने पे सुलाया था, फूफी अम्मा मेरा बाबा कहाँ गया। जनाबे ज़ैनब समझ गई कि शायद बच्ची ने बाबा को ख्वाब में देखा है। शामे गरीबा की जागी हुई बच्ची सोई नहीं है, बस एक लम्हे के लिए आंख लगी और बाबा को ख्वाब में देखा। रोने वाली माए बहने, बच्ची कहती है, फूफी अम्मा मेरा बाबा आया था। रबाब आगे बढ़ी और बच्ची को बहलाना चाहा, सकीना मेरे लाल ये शाम का जिंदान है, देखे करबला में बाबा को शहीद कर दिया गया, कटा हुआ सर नेजे पर बुलंद करके शाम लाया गया, कहां शाम के जिंदान में तुम्हारा बाबा। एक जुमला कहूँ, बेवा माँ और यतीम बेबी, आधी रात का वक्त है, यतीम बच्ची ने बेवा माँ का दामन पकड़ के कहा, अम्मा मुझे बाबा ला के दो। अगर कोई यतीम बच्चा आधी रात को बेवा माँ का दामन पकड़ के कहे, अम्मा मुझे बाबा चाहिए, तो वो बेवा औरत क्या करे। कोई रबाब के दिल से पूछे, रबाब से सकीना एक ही जिद लेके बैठी, अम्मा मुझे बाबा ला।
हालांकि दो मुझे मेरा बाबा चाहिए। यजीद का दरबार जिंदाने शाम से बिल्कुल करीब था, इतना करीब था कि कैदियों में रोने का कोहराम बरपा हुआ। यजीद के कानों में बच्ची के रोने की आवाज, कैदियों के रोने की आवाज। यजीद कहता है ये कैदी आज क्यों बिलख बिलख के रो रहे हैं, तड़प तड़प के रो रहे हैं। यजीद के दरबार में सिपाही आके कहता है यजीद हुसैन की लाडली को उसका बाबा याद आ गया है। यजीद कहता है बच्ची को बाबा का कटा हुआ सर दे दो। रोने वाली माएं रहे बच्चे जब बाप को याद करके रोए तो कटा हुआ सर दे के शाम के जिंदान में बाप का कटा हुआ सर आया और जैसे ही सकीना ने बाबा के सर को देखा, रोने वाली माए बहने, एक यतीम बच्चा अगर बाप की कब्र पे जाए ना फिर भी उसे बाप की बड़ी याद आती है। हाय सकीना को बाबा का कटा हुआ सर दिया गया है, बच्ची ने बाबा के सर को गोद में लिया। बाबा जरा आंखें खोल के दे, चार साल में मुझ जैसी यतीमा तूने नहीं देखी होगी। बाबा मेरे कान जख्मी हो गए, कान काट के गोशवारे उतारे गए। बाबा मेरे गाल पे तमाचे मारे गए, बाबा मेरे कुर्ते में आग लगी। जरा आंखें खोल के देखो बाबा, सकीना के पैरों में छाले पड़ गए। 1600 मील का सफर पंजों के बल चल के तय किया। बाबा जरा आंखों को खोलो। और फिर इसके बाद बाबा का सर अपने सीने पे रखा और बच्ची ने आखिरी जुमला कहा, बाबा बाबा मैं तेरे सीने पर सोती थी ना, आज तेरा कटा हुआ सर मेरे सीने पर। और बच्ची को बाबा का कटा हुआ सर मिला, कुछ सुकून महसूस हुआ और शायद रबाब ये समझी हो मेरी सकीना बहुत दिनों से जागी हुई है ना, बड़ी रातें जागे गुजारी है। सज्जाद जंजीरों में जंतार न होने पाए, मेरी सकीना को नींद आ गई है। ए जिंदान के दारों का जरा आहिस्ता दरवाजे को खोलना, ए परों को न बड़बड़ाना, मेरी बच्ची सो रही है। शायद रबाब समझी बाबा का सर मिला तो सकीना को सुकून मिल गया, लेकिन नहीं मेरी अजीज माए बहने। सज्जाद आगे बढ़े, कटा हुआ सर उठाया, छोटे छोटे हाथ ठंडे पड़ चुके थे। बाप को रोने वाली बच्ची हाय बाबा से मुलाकात के लिए चल बसी। इलाही बेहक सहरा व अलीहा व बालहा व मनीहा والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمه پروردگارا تجھے محمد اور آل محمد کا واسطہ ہے کربلا کے تمام مظالم کا انتقام دینے خصوصاً ٹوٹی ہوئی جنت البقیع کو مقبرے میں تبدیل کرنے اپنی آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما معبود تجھے واسطہ حسین کی لاڈلی شہید کی سینے پر سونے والی उस बच्ची की गुर्बत का है। अजीजों जो सफ़र बीवियों ने तय किया वही सफ़र सकीना ने तय किया। कम उम्र में मसाइब सबसे ज़्यादा सकीना के हैं, इसलिए कि हर बीवी को हाथ गर्दन में बांध के ऊँट पे सवार किया गया था, लेकिन सकीना को ऊँट की पुश्त पे कस के बांध दिया गया था। ऊँट दौड़ाए जाते थे, ऊँट के पुश्त पे जो हड्डी होती थी बच्ची का सीना जख्मी हो जाता था। पुश्त पे ऐसे कोड़े मारे जाते थे। रोने वाली माए बहने, मसाइब सबसे ज्यादा सख्त सकीना के हैं। सब बीवियों को जब ऊँट से उतार के एक रस्सी में बांधा जाता था तो सकीना का गला बांधा जाता था। और ये सकीना पे तशद्दुद क्यों इतना ज्यादा हो जाता, बस दो जुमले, जो जो हाजते लेके आए ना कोई खाली हाथ नहीं जाएगा। ज़ैनब-ए-कुबरा ने पूछ लिया था, शिव
इस बच्ची को क्यों इतना सता रहा है, ये बच्ची अभी बहुत छोटी है। अब शिमर का जवाब सुनिए। शिमर कहता है, ज़ैना ये बच्ची हुसैन की लाडली थी, जितनी सकीना तड़पेगी उतना कटा हुआ सरे हुसैन तड़पेगा। मकसद था हुसैन को तड़पाना और मसाइब का निशाना सकीना को बनाया। बच्ची बाबा बाबा कह के तड़पती रही और आखिर में जिंदा ने शाम में तड़प तड़प के बच्ची ने दम तोड़ दिया। महबूब तुझे पास न जनाने सकीना के मसाइब का जो जो परेशान हाजा में आके बैठे हैं महबूब। इस फर्श अज़ा से उठने से पहले हमारी तमाम परेशानियों को तू दूर फरमा। माबूद मोहम्मद और आले मोहम्मद के सत्य में हाजरीन मजलिस खुसूसन बानी मजलिस इनकी हर एक दिली जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमा। माबूद इन बहते हुए आंसुओं के सत्य में हमारे आंसुओं को हमारी नजात का जरिया करार दे। बीवी के रुमाल में हमारे आंसुओं को जगा इनायत फरमा। माबूद मोहम्मद और आले मोहम्मद के सत्य में कब्र की पहली रात बीवी जहरा की जियारत आलमे बरज़ख में शहजादी से बार बार मुलाकात महशर के मैदान में बीवी की शफाअत और जन्नत में बीवी का पड़ोसी बनना हम सबको नसीब फरमा। माबूद मोहम्मद और आले मोहम्मद का तुझे वास्ता। बेहद के बीमार मदीना, बेहद के बीमार करबला, जो जो बीमार है खुसूसन जिन बीमार मोमिनात ते इल्तिमास सही है, जो मोमिन और मोमिनात बीमार है माबूद तमाम बीमारों को शफाए कामिल और आजिल इनायत फरमा। मोहम्मद और आले मोहम्मद के सत्य में माबूद कोरोना की इस वबा को निस्तो नाबूद फरमा। परवरदिगार आज़ादारों को जान माल इज्जत आबरू की सलामती इनायत फरमा। मोहम्मद और आले मोहम्मद के सत्य में तमाम मरहूमीन की मगफिरत फरमा। उन्हें जवार मासूमीन में जगह इनायत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना।